तो गाइस अभी इंस्टाग्राम पे एक प्रॉब्लम आ रही है। आप जब भी गाइस कोई रील है जो सेव कर रहे हो या तो स्टोरी में डाल रहे हो तो क्या हो रहा है कि उसका साउंड नहीं आ रहा। जैसे कि देखो ये रील मैंने डाला, इसका कोई सा भी गाइस साउंड नहीं बज रहा। आप सुन भी सकते हो, कोई सा भी गाइस साउंड नहीं दे रहा। जब भी मैं अपलोड भी कर दूंगा तो ये साउंड नहीं बज रहा। ठीक है, तो इसका क्या सोल्यूशन है इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि जब भी आप रील सेव करोगे या रील शेयर करोगे स्टोरी वगैरह में तो आपका साउंड आने लगेगा। इस वीडियो के अंदर इसका मैं ट्रिक बताने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से देखो। उसके बाद आपका भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा 100% भाई। वीडियो को ध्यान से स्टेप बाय स्टेप देखिएगा ना। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी रिक्वेस्ट भाई, वीडियो पसंद आ रहा है लाइक कर देना। आज चैनल पे नए हो भाई तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल दबा दीजिएगा, जिससे कि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। ठीक है, तो चलिए अब फटाफट से जान लेते हैं ये किस प्रकार से आपका रील का जो ये प्रॉब्लम है सॉल्व करना होगा पर है। तो चलिए मैं पहले इंस्टाग्राम पे अपना खुद का चलता हूँ, उसके बाद आपके सामने मैं आपको दिखा देता हूँ गाइस कि ये मेरा गाइस जो है ये वर्क नहीं कर रहा है, एक्चुअल में वर्क नहीं कर रहा है। जैसा कि ये गाइस यहाँ पे वीडियो हो गया और ये तो जैसा कि देखोगे ये रील है, तो ये रील मैं डालना चाहता हूँ अपने स्टोरी पे। बट जब भी ये स्टोरी डालता हूँ तो इसका जो साउंड होता है गाइस, म्यूजिक होता है, वो गाइस यहाँ पे प्ले ही नहीं होता है, मतलब कि सॉन्ग बजता ही नहीं। देखो जैसे कि अपलोड किया, ये कोई सा भी गाइस साउंड का आवाज़ नहीं आ रही है मेरे को, ना किसी और को हो जाएगी जब मैं अपलोड कर दूंगा तो। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम का इस सोल्यूशन क्या है इसका मैं बेसिकली बता देता हूँ आप लोगों को। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे बैक कर देना है और बैक करने के बाद एक छोटा सा गाइस काम करना पड़ेगा। ये देखो इंस्टाग्राम पे जाकर इसको पहले अपडेट कर लेनी है आपको लेटेस्ट वर्जन में। जी हाँ, आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम लिखना है, इंस्टाग्राम पे लिखिएगा, उसके बाद सिंपल सा लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लीजिए। यदि अपडेट ऑलरेडी है तो आपको क्या करना है, एक छोटा सा मैं आपको ट्रिक बताता हूँ इसका। बेसिकली आपको क्या करना है, स्टोरी ऐड टू स्टोरी पे क्लिक करना है। ऐड टू स्टोरी पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे गाइस क्लिक करना, उसका देखो यहाँ पे म्यूजिक दिखेगा, म्यूजिक पे क्लिक करो, उसका कोई सा भी म्यूजिक ले लो। म्यूजिक लेने के बाद यहाँ पे गए डन डाल दो। यहाँ पे डालने के बाद इसको कैसे कट कर देना है, जहाँ गए इसको हटा देना है म्यूजिक को, इस म्यूजिक को हटा दो। उसके बाद देखो ये पहले वाला म्यूजिक है ना जो आ चुका है इसमें। ठीक है, ये पहले का म्यूजिक है जो अब ये बज रहा है और इसमें साउंड आ चुका है। ठीक है, तो ये बग है। सिंपल से क्या करना है, आपको म्यूजिकल ऑप्शन बजाएगा, कोई सा म्यूजिक सेलेक्ट कर लीजिए, उसके ये म्यूजिक को काट देना है गाइस। उसके बाद ये स्टोरी को अपलोड करोगे तो आपका ये म्यूजिक है जो बजने लगा। ये बेसिकली का इंस्टाग्राम का एक बग अभी चल रहा है। ठीक है, तो ये बग फिक्स हो जाएगी कुछ आने वाले दिनों में, कुछ ही दिनों के अंदर। तो आप लोग ये ट्रिक अभी अप्लाई कर सकते हो फिलहाल। उसके बाद आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, आपका स्टोरी में म्यूजिक आने लगेगा। 100% वर्किंग है भाई। वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को एक लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। आपको वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। मिलेंगे इस कुमार के वीडियो के अंदर, तब तक के लिए ध्यान रखें अपना। गुड डे एंड गाइस बाय बाय।